जैसे आप देख रहे हैं छोटे पेंसियर यंग पेंसियर्स आए और ये चाहते हैं इंटरव्यू दे, कुछ बातें करें। तो अभी शुरू करें बातें, क्या कहना चाह रहे हैं आप? हम लोग आए तोते खरीदने? ये पकड़े, कौन से तोते खरीदने? ये वाला है कांच वाला तोते। कांच वाले कप्तान। कहाँ से आए हैं आप लोग? हम लोग मंगोछर से। मंगोछर से आए हैं। हाँ ठीक है, चले, सही है, बहुत बहुत शुक्रिया। वैसे आप लोग आ गए इंटरव्यू में, सही है।